हेलो दोस्तों, खटारा बाइक रिपेयरिंग में स्वागत है। दोस्तों क्या है कि इस सेल्फ हमारी नहीं चल रही है। इस सेल्फ में हम कार्बन कैसे डालें और कैसे ठीक करें, हम इसके बारे में फुल जानकारी देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों क्या है, ये मैं खोल दिया हूँ मगर इसकी मैग्नेट उखड़ा हुआ है। क्या है कि ये जो मैग्नेट है हमारी, ये निकल चुकी है। अब इसको हम एक मैग्नेट से भी चला सकते हैं। हमारी सेल्फ जो कार्बन तो ठीक है, कार्बन जो देख रहे हैं कार्बन तो ठीक है हमारी, मगर क्या है कि ये मैग्नेट निकला हुआ है। देखिए एक ही मैग्नेट लगा हुआ है इस कवर में से। इसमें हम एक मैग्नेट से भी हम इसको चला सकते हैं। हम दिखाते हैं आपको चला के कि कैसे चलाएं और लगाएं। हम अभी लगा के फिर दिखाएंगे। दोस्तों क्या है कि ये कार्बन मैं लगा रहा हूँ, है ना। पकड़ना भाई, ऐसे पकड़ रख। दोस्तों क्या है कि ये मैंने सेल्फ लगा दिया हूँ। अब देख लो मेरे पास एक मैग्नेट लगी हुई है। इसमें दो मैग्नेट नहीं है दोस्तों, एक मैग्नेट है। एक मैग्नेट पे यहाँ हम सेल्फ चलाएंगे, बहुत अच्छा चलेगा। मैं चला के दिखाऊंगा मैं आपको। देखो दोस्तों, चाबी ऑन है हमारी। देखो चाबी ऑन है, ये सेल्फ है हमारी। देखो देखो हमारी चल रही है।